अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज की हमारी जो वीडियो है कार एसी गैस लीकेज के ऊपर है। अगर गैस 1 माह के करीब निकल रही है तो इसकी जो लीकेज है वो कहाँ पर हो सकती है। तो आज हम आपको चेक करवाएंगे एक अलग तरीके से, नए तरीके से, कि इसकी जो लीकेज है किस तरह आसान तरीके से ढूंढी जा सकती है। तो ये है मेरे पास स्टेथोस्कोप जो डॉक्टर यूज़ करते हैं और इससे हम करेंगे लीकेज चेक। और कस्टमर जो बहुत परेशान था, गैस डलवा डलवा के थक गया था, और आज इससे हम करेंगे उसकी जो परेशानी दूर। तो चलिए मेरे साथ इसको करते हैं चेक। हम गाड़ी को अंदर से भी बाहर से भी, डैशबोर्ड में भी जो एवापोरेटर होता है उसको भी चेक करेंगे, और बाहर से भी इसको मुकम्मल तौर पे चेक करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने अभी इसमें जो प्रेशर डाला है 350 प्रेशर मैंने डाला है, ताकि इसकी लीकेज जो है वो हम ढूंढ सकें। तो देखें यहाँ पर जो मीटर है वो बिल्कुल बारीक लीक जो है शो कर रहा है, यानी बहुत ही कम जो है प्रेशर निकल रहा है, बहुत ही ज़्यादा कम, यानी तकरीबन 1 घंटे में कुछ एक आधा परसेंट। तो मैंने 2-3 घंटे लगाकर इसको बहुत ही गौर से बड़े अच्छे तरीके से चेक किया, इसके एक एक जॉइंट, कंडेंसर के जॉइंट, कंप्रेसर के जॉइंट, पूरी पाइपलाइन। तो जो लीक है वो कहीं पर भी मिलने का नामो निशान नहीं। और कस्टमर ने तकरीबन 3 माह पहले इसका जो इंजन का कुछ काम करवाया था, तभी इसका जो एसी का भी काम करवाया था, और शायद इसका जो कंप्रेसर है वो भी नया डाला, और इसका जो कंडेंसर है वो भी नया डाला। तो पीछे इसकी पाइपलाइन जो है वो मैंने अच्छी तरीके से चेक कर ली है, और इन दोनों को भी अच्छे तरीके से चेक कर लिया, और बाकी रह गया एवेपोरेटर हमारे पास। तो एवेपोरेटर कस्टमर ने ओपन नहीं करवाया। वो कह रहे हैं कि जी इसका जो कंप्रेसर है वो लीकेज है, ये वो, पहले गाड़ी ठीक थी। तो फिर गैस कहाँ पर जा रही है। तो अभी जैसे कि हर चीज़ चेक करने के बावजूद भी कहीं पर लीकेज नहीं है, तो फिर ज़ाहिर सी बात है इसका जो ऑपरेटर वही लीक होगा। तो ये देखिए, मैंने अपनी अपनी एहतियात के लिए जो इसका एक्सपेंशन वाल है इसको भी खोल कर चेक किया, सारे इसके वाइपर वगैरह ऊपर से उतार कर इसको चेक किया, और यहाँ पर भी कोई लीकेज नहीं है। ये इसका एक सेक्शन का रिंग है, ये मैंने निकाला बाहर, और देखें थोड़ा सा ख़राब है, बट इसको डालने पर भी, चेंज करने पर भी जो लीकेज है वो सेम है। यानी ये लीक नहीं कर रहा था, लेकिन मैंने इसको जो है अपनी तरफ से चेंज किया। तो इंजन वाली साइड पे हमने काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर ली है, और बहुत ज़्यादा कोशिश की है ढूंढने के लिए, और लीकेज नहीं है, बाहर कहीं पर भी नहीं है, नहीं हमको लीक मिली। तो चले आए इसका करते हैं एवापोरेटर चेक इस अंदाज से। देखें, ये मैंने स्टेथोस्कोप लगा ली है, तो ये देखें, मैंने चेक कर रहा हूँ, मेरे दिल की धड़कन सुनाई दे रही है। तो देखिए, ये इससे इतनी कम आवाज़ में भी पता चल जाता है। तो जैसे ही मैंने डाल दिया, ऑलरेडी प्रेशर डाला हुआ है, और यहाँ पर मैंने ये लगा लिया कान में, लेकिन यहाँ पर कोई भी मुझे आवाज़ जो है सुनाई नहीं दे रही इस टाइम। तो जैसे ही मैं इसको इसके करीब करूँगा, अगर एवापोरेटर में लीकेज वगैरह हुई तो हमको जो है इसमें साउंड, हवा का शोर निकलने का, प्रेशर का फ़ील होगा। ये देखिए मैंने लगाया है, लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं सुनाई दे रहा। इसको एवापोरेटर के पास करेंगे। आपको पता है, अगर इस तरह से हम एवापोरेटर को चेक करें तो नहीं पता चलता। अगर बहुत ज़्यादा लीकेज हो, यहाँ पर कान लगाकर अगर चेक करें तो कभी कभार जो है पता चल जाता है, यानी बारीक लीकेज का नहीं पता चलता। तो इस तरीके से हवा की जो साउंड होगा, हवा की जो रफ्तार यानी तेज़ी होगी, शोर होगा, वो हमको सुनाई देगा। अगर नहीं होगा तो कुछ भी नहीं सुनाई देगा। तो ये देखें, जैसे ही मैंने एवापोरेटर के इसको नज़दीक किया है, तो मुझे अभी शोर सुनाई देना शुरू हो गया है, यानी इसका जो एवापोरेटर है वो लीक है, और ये 100% लीक है। तो दोस्तों, आप जब भी इस तरह का तरीका आजमाएं तो गाड़ी को कहीं साइड पर खड़ी करें, जहाँ पर शोर वगैरह ना हो, रोड के ऊपर ना हो। और अगर शोर हो भी तो आप गाड़ी के जो डोर हैं उनको बंद कर लें, और यानी कोई और शोर आपको सुनाई ना दे, आवाज़, कोई साउंड सुनाई ना दे, तो जो इसको है आप अच्छे तरीके से ढूंढ सकते हैं। इसकी लीकेज जो है आपको सुनाई दे सकती है। तो चलिए जी, कस्टमर से बात करने पर अगर एवापोरेटर रिप्लेस करवाएंगे तो आपको वीडियो ज़रूर दिखाऊंगा इसका एवापोरेटर लीक है या नहीं। तो इजाज़त लेने पर दोस्तों, आपके लिए नेक्स्ट इसकी एवापोरेटर रिप्लेस करने की वीडियो लेकर आएंगे, और आपको दिखाएंगे कि इसका एवापोरेटर लीक है या नहीं है। तो मेरे अंदाज़े से इन ये जो है 100% लीकेज है, और ये बहुत अच्छा तरीका है इसको चेक करने का। तो आप भी चेक कीजिए, आजमा कर देखिए। थैंक यू, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।